12 जून को एयर इंडिया का प्लेन AI-171 क्रैश हुआ था, जिसकी प्रारंभिक इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट अब आ चुकी है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि ये प्लेन जो है पायलट्स के द्वारा दोनों इंजन को शट ऑफ यानी बंद कर देने की वजह से ही क्रैश हुआ था। अब जितने भी लोग इस मामले के जानकार हैं, उनका कहना है कि ये बात बिल्कुल ही विश्वास करने लायक नहीं है कि टेक ऑफ के तुरंत बाद ही जो है पायलट्स के द्वारा दोनों इंजनों को बंद कर दिया गया होगा। वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ये तो पहले से ही डिसाइड हो चुका था कि एट दी एंड पायलट्स को ही जिम्मेदार ठहराया जाएगा, ना ही बोइंग जिम्मेदार होगा और ना ही एयर इंडिया। और जो पायलट्स हैं उनकी तो अब डेथ हो चुकी है, वो अपने आप को डिफेंड करने के लिए मौजूद भी नहीं है।